करो जी सारे भरा साढ़े जवान बैठे ने बिल्कुल स्याला फुल सुक्क है डंगोर माल चुग रहा फिलहाल तो हाँ लकड़ा ले जलील वाला की डंगोर माल खोलो है साड़ी कक्को बैठी ने अरे मुँह कर ओए और तो स्याला बाहर कख शह नहीं डंगोर माल बिल्कुल नक्का तई होया को अल्लाह करे बारिश होवे निज़ाम शाम सेट हो बन जाए मजिया चेक करो मस्ती होई हून मैं 5-6 सूना आह्लियां न ऐ गां चेक करो सूना आह्ली है ते और फिलहाल फुल डंगोर चुग रहे साड़ी है कक्को बैठी दे इस ध्यान नाल तको है साडा इलाका चेक करो जी बिल्कुल बाऊ इलाका यही है खूबसूरत हो बंदे बड़े दौंदे शोंदे को नहीं जंगल है ज़्यादा